हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल IVME में। मैं आज बात करने जा रहा हूं कीबोर्ड से जुड़ी कुछ खास बात जो आप नहीं जानते होंगे। आपने कभी न कभी अपने आसपास लैपटॉप, कंप्यूटर, टाइपराइटर को तो ज़रूर देखा होगा। और हाँ, आप रोज़ अपने मोबाइल के कीपैड का इस्तेमाल तो करते ही होंगे। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि इसके बटन्स पर जो लेटर्स होते हैं वो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में क्यों नहीं होते? ये हमेशा क्वालिटी फॉर्मेट में ही क्यों मिलते हैं? बचपन से ही हमने ABCD को जिस फॉर्म में देखा है, उस फॉर्म पे टाइपराइटर, कीबोर्ड या आज के कीबोर्ड में या क्यों नहीं है? तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके बारे में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो को। आज हम जो कीबोर्ड यूज़ करते हैं उसको बनाने का श्रेय क्रिस्टोफर लैथम सोल्स को जाता है, जो कि अमेरिका के रहने वाले थे। क्रिस्टोफर का जन्म 19 फरवरी 1819 को हुआ था। उन्होंने 1833 में अपनी पढ़ाई पूरी कर ली थी और 1837 में अपने भाई के अखबार की कंपनी में उन्होंने प्रिंटर के रूप में जॉब शुरू किया। 1840 में उनकी शादी हुई और 1857 में साउथपोर्ट में एक सरकारी विभाग में काम करना शुरू किया। 1866 में जब कर्मचारियों ने हड़ताल कर दी, अपने दोस्तों के साथ बात करने के दरमियान तब उनको टाइपराइटर बनाने का आइडिया आया। क्रिस्टोफर ने सैमुअल डब्ल्यू कंपनी की मदद से एक डिजिटल मशीन विकसित की और 1867 में इसका पेटेंट प्राप्त कर लिया। इस मशीन में डिजिटल नंबर्स का उपयोग होता था। एक दिन इस इन्वेंशन पर अपने दोस्त से बातचीत के दौरान पर उनके दोस्त ने एक ऐसा सवाल पूछा कि उनके दिमाग में टाइपराइटर बनाने का आइडिया आ गया। ये दोस्त ने पूछा था कि क्या ये जो आपने इन्वेंशन किया है, इस इन्वेंशन पे सिर्फ नंबरों के अलावा क्या कभी लेटर्स भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं? और तभी क्रिस्टोफर के दिमाग में टाइपराइटर बनाने का विचार आया और 23 जून 1868 को उन्होंने टाइपराइटर का पेटेंट प्राप्त कर लिया। क्या आप जानते हैं दोस्तों, शुरुआत में जो टाइपराइटर लकड़ी का बना था, क्या आप जानते हैं दोस्तों, उनके जो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर्स थे, वो ABCD फॉर्म में थे। लेकिन कुछ दिनों के बाद ही इस टाइपराइटर में समस्या आने लगी। टाइपराइटर में जो धातु का इस्तेमाल हुआ था, वो उन्नत किस्म के ना होने के कारण घिस जाता था और टाइपिंग की स्पीड में भी फ़र्क था। साथ ही साथ टाइपराइटर के इस्तेमाल होने के दौरान कुछ समय बाद इसमें जैम होने की स्थिति आ जाती थी, जिसके कारण यह टाइपराइटर उतना ज़्यादा चलन में नहीं आ सका। इस इन्वेंशन से क्रिस्टोफर खुश तो थे, लेकिन उससे ज़्यादा कहीं दुखी थे इस समस्या को लेकर। इस समस्या का हल निकालने के लिए उन्होंने एक नया डिज़ाइन तैयार किया, जिसे क्वालिटी कीबोर्ड के नाम से जानते हैं और जिसका इस्तेमाल हम आज तक करते आ रहे हैं। उन्होंने अच्छे किस्म के धातु का इस्तेमाल किया ताकि वे जल्दी ना घिसे और टाइपराइटर की कुंजियों में लगाया। साथ ही साथ अपने नए क्वालिटी कीबोर्ड के पैटर्न का इस्तेमाल टाइपराइटर में करने से टाइपिंग की स्पीड और टाइपराइटर जैम की समस्या का समाधान हो गया और 1873 में क्रिस्टोफर का टाइपराइटर काफ़ी प्रसिद्ध हो गया। बाद में रेमिंगटन प्रोडक्शन के साथ मिलकर 1874 में टाइपराइटर का उत्पादन कर बाजार में लाया गया और अब नौकरी पेशा लोग इसे खास तौर पर पसंद करने लगे। बस ज़रूरत थी तो तेज़ गति से इसके उत्पादन की। क्रिस्टोफर के क्वालिटी कीबोर्ड डिज़ाइन के बाद कई कीबोर्ड के डिज़ाइन आ चुके हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा विख्यात और पसंद किया जाने वाला क्वालिटी कीबोर्ड ही है, क्योंकि उंगलियों के द्वारा टाइपिंग की गति को बरकरार रखने के लिए इसे इस तरह डिज़ाइन किया गया है। क्योंकि अगर ये अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर्स यानी कि ABCD ऑर्डर में होते तो लोगों को टाइपिंग करने में काफ़ी दिक्कत आती है। ये देख चुके हैं। इसके बाद ही तो इन्होंने क्वालिटी कीबोर्ड का डिज़ाइन तैयार किया। तो फ्रेंड्स, मेरी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।